श्री राम सारा भाईया ने। आज भाई सुबह के बज रहे 5 और भाई 5 इसलिए बज गए क्योंकि सुबह से आ रही थी बारिश, इसलिए आज हमने दूध काटने में लेट हो गए। और भाई लाइट भी नहीं आ रही थी तो आज दूध अंधेरे में निकालना पड़ेगा। और फिर भाई हम अपने दूध निकाल के चले जाते हैं अपना सिलेंडर भरवाने के लिए। और फिर मिल जाती है रोड पे गौ माता, पता नहीं ये कहाँ पर अपने ग्रुप से बिछड़ गई। फिर हम साथ के साथ इनको आगे तक कर देते हैं, पता नहीं वापसी आकर गाजरों में कदमला बोल दे। फिर भाई हम सिलेंडर भरवा के ले आते हैं। फिर बज रहे हैं शाम के 4:30 और हम अपनी गायों का दूध निकालना चालू कर दिया। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। फिर भाई हम भैंस का दूध निकालने बैठ गए और तो आज हमारी भैंस के एक थन में दिक्कत आ गई। आप जैसे कि देख रहे हैं कि हमारी एक थन में मिही धार आ रही है और दूसरे थन में मोटी धार आ रही है। तो भाई आज इसका देसी उपाय करेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा आटा लेकर उसमें 8-7 नींबू को काट कर आटे में मिलाकर अपनी भैंसों को लगातार 3 दिन तक खिलाएंगे, फिर आपको दिखाएंगे। अरे हाँ भाई हाँ। फिर भाई हमने गाय भैंसों को दूध निकाल के अपने ड्रम में डाल दिया। ये रही दूध निकालने के बाद की वीडियो। फिर हमारा दूधिया भाई आ गया, दूध तुलवा कर आ जाते हैं। और भाई फॉलो लाइक करना मत भूलना, इसी तरह से आपको भैंसों की जानकारी देंगे। आज हमारा मिनी व्लॉग यहीं समाप्त होता है। सभी भाइयों को राम राम।